हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? अच्छा, आशा रखता हूँ सब खैरियत होगा। दोस्तों आज मैं जो आपको दिखाने जा रहा हूँ वो है लप्पाई कंपनी का ओरिजिनल 20 वॉट प्लस 20 वॉट आरएमएस वाला एम्पलीफायर है, जिसका वीडियो तो मैंने पहले बनाया हुआ है, लेकिन मुझे ये प्रूव करना था कि 20 वॉट कुछ कम नहीं होते। अगर उसको 6 एम्पियर की बैटरी पर चलाते हैं तो ये जो मेरे पास टावर स्पीकर है, जिसमें 80 वॉट के डॉज साउंड के 2 वूफर लगाए हुए हैं, 8 ओम्स के, और एक ट्विटर लगाया है डॉगी साउंड का उसके अंदर, तो ये आराम से उसमें बजा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो बैटरी में जो पावर होता है दोस्तों, ये मेरे ख्याल से प्योर डीसी पावर बैटरी में होता है और उसकी ताकत सबसे ज़्यादा होती है। मैंने उसको 3 एम्पियर के ट्रांसफार्मर पर चलाया, लेकिन कुछ मज़ा नहीं आया मुझे। तो मैंने सोचा चलो उस बैटरी से चलाने की उसमें सुविधा है, और ये स्पेशली मोटरसाइकिल और कार के लिए बनाया है, तो अगर कार की बैटरी पे चलता है तो ये बैटरी पर भी ये ज़रूर चलेगा। फिर मैंने उसके बैटरी के अंदर ये सारा सुविधा किया। आप देख सकते हैं ये कैपेसिटर है जो 10,000 UF 50 वॉट का है, जो मैंने ये पैरेलल में उसको लगा दिया, जिससे क्या होता है कि बैटरी में उसका पावर की ताकत और बढ़ जाती है और पावर होल्ड कर सकता है। और एक डायोड लगा दिया, या नेगेटिव लगा दिया, या पॉजिटिव के बीच में एक डायोड लगा दिया, लाइन वाला साइड ये प्लस की साइड में लगा दिया, जिससे हिसाब से क्या होगा, अगर नेगेटिव पॉजिटिव कहीं भी शॉर्ट होता है तो ये उसको शॉर्ट नहीं होने देगा और ऑलवेज की दोनों को सेपरेट रखेगा। इसलिए मैंने डायोड लगा दिया, कोई नुकसान नहीं है उससे मुझे। और मैंने देखा कि ये बहुत अच्छा काम करता है, तो मैंने उसमें से ये डीसी का एक एडाप्टर लगाकर यहाँ पर ये डीसी में दे दिया, तो ये बहुत अच्छा काम करने लगा। तभी मुझे पता चला कि डीसी का पावर क्या होता है। जो बैटरी का पावर होता है ओरिजिनल डीसी पावर होता है, और उसमें ताकत बहुत ज़्यादा होती है। तो मैं दोस्तों उसको चला कर भी आपको दिखा देता हूँ कि देखो उसका साउंड कैसा है। अंदर कौन सा सर्किट है वो तो मुझे पता नहीं है, लेकिन ये ओरिजिनल लप्पाई कंपनी का एम्पलीफायर है, डी टाइप एम्पलीफायर है, जो 12 वोल्ट डीसी से चलता है, और स्पेशली कार के लिए उसे बनाया है। घर में चलाने के लिए 3 एम्पियर 12 वोल्ट का ट्रांसफार्मर पर भी आप चला सकते हैं, लेकिन इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं देता जितना ये बैटरी पर देता है। तो दोस्तों मैं उसको चला के आपको दिखाता हूँ।
दोस्तों बहुत अच्छा चल रहा है उसके ऊपर बैटरी के पावर से, कोई प्रॉब्लम 11 वोल्ट सिर्फ बैटरी में है, फिर भी बहुत अच्छा ये परफॉर्मेंस दे रहा है। जस्ट मेरा वीडियो बनाने का बस यही पर्पज़ था कि जो बैटरी से जो डीसी पावर मिलता है उसमें ट्रांसफार्मर से पावर से बहुत ज़्यादा ताकत होती है, और उससे 12 वोल्ट जो 4440 का डॉगी साउंड का एम्पलीफायर आता है और जो सारे जिसमें बैटरी से चलाने का सुविधा आता है, वो अगर ये बैटरी पर लगाएंगे तो बहुत अच्छा ये परफॉर्मेंस देगा और साउंड भी काफ़ी अच्छा देगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।